برائے حقیقت خدا اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات علیہ وعلا آبائیہ فی حاضر ساعت وفی کل ساعت من ساعت اللہ والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وآئینا حتی تسکنہو ارزاقتون وطمتیو فیہا طویلا یا رب محمد امال محمد وجل فرج آل محمد صلی اللہ محمد امال محمد یا ولینا یا ولی اللہ آگی سینی یا قررتوائن صد اللہ آگی سینی قد جیت علی بابک الحسین علیہ السلام آگی سینی ارحم لنبی لجد اللہ آگی سینی من کانا سیوا کا ملک الجنت والناس لا ولینا غیرہ کا یا مولا عباس علم دار علیہ السلام صلوات سارے صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت کچھ بولو حسینیت یزیدیت یزیدیت پاک اہل بیت دشمنہ تلانت پاک اہل بیت دشمنہ تلانت پاک سیدات دشمنہ تلانت پاک سیدات دشمنہ تلانت سارے بے شمار اکسو حسن حسین لیماد قاتلہ تلانت حسن حسین لیماد قاتلہ تلانت پاک رسول دی پاک دید قاتلہ تلانت پاک رسول دی پاک دید قاتلہ تلانت اکھی بند کر کے سر جھکا کے پاک سیدات ذات بلند تر سلوات اجازت ہے جی نوکر شکریہ جدوں مومن دا امتحان ہوندا نے پھر پتہ لگدا ہے کہ اے شخصیت پرست ہے یا حسینیت پرست ہے لگدیاں دا سجنا دا بیلیاں دا دوستاں دا مشکل ٹائم چھ پتہ لگتا ہے اوکھے ویلے تے پتہ لگتا ہے اس جہاں میں تو اپنا سایہ بھی سلیم جی اس جہاں میں تو اپنا سایہ بھی روشنی ہو تو ساتھ دیتا ہے جی مہربانی شکریہ اندھیرا چشم وفا کو بینائی دینے لگا جلدی آئی میں نو لیکن بھائی سلیم رضا نے اپنی مجبوری دسی تو بیٹھ گیا اگلے انہوں فون کی تا میں لیٹ آ جی انہوں نے کہا چلو جی میں کہ پہنچ جاؤں گا لاہور جانے میں آ جاؤں گا حاضر ہو جاؤں گا لیکن ٹائم تھوڑا دے چھے انہوں نے کہ مجبوری میں انہوں نے دسی کل ساتھ چار سترہ تو مجلس پاک دیکھتا تھا اندھیرا چشم وفا کو بینائی دینے لگا نو تے دس محرم دی درمیانی رات امام حسین بادشاہ دا خیمہ شبیر اپنے خیمے صحابہ دے کول تشریف فرما شبیر صحابہ دے پاس وے کہ دن کل نو لکھ دی میرے نہ جنگے بعد میں فضائل دی کرنے لگا تھوڑا جی آنسوں دے کنٹرول رکھ سو کل نو لکھ دی میرے نہ جنگے کائنات بادشاہ فرمایا تسی جڑے میرے نال ایتھے تک آ گئے میں علی دا پتروں کے وعدہ کر کے تے پیاں جنت میں تہاڈے تے واجب کر دتی ہے جانا چاہندے ہو تے جا سکدے ہو جان بچانا چاہندے ہو تے بچا سکدے ہو پوری مجلس وچ جڑی میں اکو پڑھنی ہے میں جواناں نال ہو سکدا ہے مان رکھ کے کوئی گل کر لواں لیکن جڑے چٹیاں داڑیاں لیو تانوں تکلیف نہیں دینی لیکن اس جملے تے تانوں تکلیف دے ساں تہاڈی داد وی چاہی دی اے تہاڈی دعا وی چاہی دی اے تہاڈی تائید وی چاہی دی اے جملہ تہاڈے حصے دا کھڑا گا شبیر صاحب نو آکھے جنت تہاڈے تے واجب ہو گئی اے کوئی جانا چاہندا ہے تے جا سکدا ہے کوئی جان بچانا چاہندا ہے بچا سکدا ہے صحابہ چوں ضعیف ائی حبیب ابن مظاہر
जवान बोलन तो मेहरबानी, ना बोलन तो दुख नहीं। जेडे चिट्ठिया दाड़ियां ले बैठो, तुहाडी दाद चाहीदी है, तुहाडी दुआ चाहीदी है, तुहाडी ताई चाहीदी है। अगो तकलीफ देनी नहीं, पूरी मजलिस विच बुजुर्गां नूं तकलीफ नहीं देनी। इत्थे तकलीफ देसां सहाबा चों बज़ाहिर बुढ़ा ज़ईफ आई हबीब इब्ने मज़ाहिर हबीब लवे के शबीर फरमांदे जंग मेरे नाल 9 लख दी है। को जाना चाहुंदा है ते जा सकदा है, को जान बचाना चाहुंदा है ते बचा सकदा है, को जाना चाहुंदा है ते जा सकदा है, को जान बचाना चाहुंदा है बचा सकदा है। जंग मेरे नाल 9 लख दी है। सीतपुर वाले हो, सुल्तानपुर वाले हो, खैरपुर वाले हो, अलीपुर गल वाले कमर ते हाथ रख के हबीब कमर सीधी करके शफीर दे सामने खड़ाया, कदमा ते हाथ ला के हाथ बन के पुत्रां दी जिंदगी होवी। बार बार मेरे लोग ना वेख, इस 9 लख नूं मैं तेरी जुत्ती बराबर नहीं समझदा। मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी, शुक्रिया। बस ये जुमला मुश्किल है जी, ये जुमला मुश्किल है। मेहरबानी मेहरबानी, इस 9 लख नूं मैं तेरी जुत्ती बराबर नहीं समझदा। मौला फरमाया अच्छा, अली दे पुत्र ने खैमे अंदर जमीन ते एक लकीर मारी। मौला फरमाया सामने जन्नत ते, मैं अली दा पुत्र हूं, क्यों तुहाडे तो मौत दा अमर चाल इना लैंड क्रॉस करो, जिउंदे जन्नत ते टुर जाओ, लैंड क्रॉस करो, बोलो बोलो लैंड क्रॉस करो। मोयो बगैर जन्नत नहीं लभदी, ते लभ जांदी जे हुसैन दा दिल होवे ते। जी लैंड क्रॉस करो तो जिउंदे जन्नत ते टुर जाओ। पांच बंदे बोलो ते मेरे आने की कीमत है, ते सिख लैंड क्रॉस करो जिउंदे जन्नत ते टुर जाओ। सारे साहबी उठे, इमाम हुसैन के कदमों ते हाथ ला के हाथ बन के दिन कबर की जिंदगी होगी। इस जन्नत का लालच बार बार सानू ना दे, तेरे पैरां लमू करके टुर पवी, जन्नत राह चाहती है। कोई तो बंदा बैठा ना, कोई तो बंदा बैठा जो लफ्जों की भी कदर कीमत करता पे है। जी मेहरबानी, तेनों जन्नत वास्ते नहीं, तेनों तेरी रजा ते खुशी वास्ते मनिया है। कहना तो बादशाह फरमाया अच्छा, मौला फरमाया अच्छा, जुमला मेरा अपना नहीं, जुमला अज़र हसन ज़ैदी साहब अल्लाह मकाम हो तुर्गी ज़ाकरी कबरां च संकी पड़ना उन्हां दे जुमले जी, अल्लाह करे मैं अदा कर सकां जिवें उन्हां अदा कीता। मौला फरमाया अली अकबर जी बाबा चिराग बुझा दिया जाए, अली अकबर जी बाबा चिराग बुझा दिया जाए। वह फरमाते हैं जो जो अली अकबर चिराग के करीब आते गए, चिराग खुद ब खुद बुझता गया। थोड़े बंदे बोले हो, मैंने ज्यादा दी उम्मीद है, थोड़े बंदे बोले हो। जी मेहरबानी, जैसे जैसे अली अकबर चिराग के करीब आते गए, चिराग खुद ब खुद बुझता गया। अगला जुमला खजा मुश्किल है ज़ैदी साहब, मैं ऑडियो के सटे जो सुने जुमला मैं सुने तो मैं ना फिर भी समझ बाद चाहिए कि किबला की फरमाया। अगला जुमला मुश्किल मुश्किल नहीं, मुश्किल तरीन है थोड़े वास्ते नहीं, चूंकि मुश्किल गुशा दे मन नाले बैठे हो। कायनात दे बादशाह फरमाए अली अकबर चिराग बुझा दिया जाए, फरमाते जो जो अली अकबर चिराग करीब जाके चिराग के करीब आते गए, चिराग खुद ब खुद बुझता गया। अगे और जुमला पे आदिया ने हुसैन फरमाया अली अकबर जी बाबा चेहरे पर नकाब कर लो ताकि अंधेरा हो जाए। चिराग बुझे है ते अंधेरा नहीं हो यार, कोई तो बंदा बैठा यार जिस गल समझिए, मैं आ की गया, चिराग बुझे है ते अंधेरा नहीं है। मौला फरमाया अकबर चेहरे पे नकाब कर लो, हिजाब कर लो ताकि अंधेरा अंधेरा हो गया, चिराग बुझ गया अंधेरा हो गया। अली अकबर चेहरे ते नकाब कर लिया, हिजाब कर लिया, अंधेरा हो गया। अंधेरे दे विच अकबर दा बाबा जेरे ला मुस्कुरा कदे हुण भी कुजाना चाहता है ते जा सकता है। आए हुसैन तेरी करीमी तो दरायन कुर्बान करा, हुण भी कुजाना चाहता है ते जा सकता है। अंधेरे विच हुसैन नूं छड के कोई गया है? बोलो जेडे जन्नत नहीं गए हुसैन नूं छड के ते ना जांदे, बोलो मेरे नाल भाई तामन करो, को गया हुसैन नूं छड के नहीं गए, क्यों नहीं गए भाई, किवें जांदे? अंधेरा चश्मे वफा को बिनाई देने लगा। मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी, अंधेरा चश्मे वफा को बिनाई देने लगा, क्या मौजज़ा है, सबको सुजाई देने लगा। और हुसैन आपके खेमे से क्यों कोई उठता, चिराग बुझते ही अल्लाह दिखाई देने लगा। अच्छा जी बिस्मिल्लाह, जिंदगी दराज हो, अच्छा बिस्मिल्लाह, मालिक तुम सलामत रखन। चूंकि कल तुहाडे नौकर ने वादा किया
कोई कोशिश करांगा इत करीब रखो जूते में। तो मसायब दिल है ज्यादा पढ़न दे, एक दो शेर कसीदे ते सुन लो। अच्छा चलो इसमें जितना जितना उतना पढ़ जरूर दे सा। चार शबाने खुश जहाने सैन उम्मल बनीन दी झोले नु रंग लगे हुए वफा दा परवरदिगार आलिया सैन दा मान शबीर दा जोरे कमर बन के उम्मल बनीन दी झोली च अपनी मर्जी नाल जाहिर होया है। आया है सलाम है जी, सलाम है, सलाम है, सलाम है। मुश्किल तरीन टाइम च खड़ा हाँ, ते इस टाइम च जाकर कामयाब पढ़ ता ही सकता है जे मोमिनीन उस नाल तावन करन दी। थोड़ा तावन हो सी ते फिर इंशाल्लाह नौकरी ड्यूटी मुकम्मल। थकावट महसूस कर सो ते मैं जिक्र दी कसम चा कदा हो सकता है तुहाडे नाल मैं ज्यादा थकी होवां, मुमकिन ऐसी ऐसा भी हो सकता है। ठीक है थोड़ा जहा तामन कर सो तो फिर मैं बिस्मिल्लाह मैं नौकर। तो अब्बास सरकार दे ज़हूर ते अंबिया दा हजूम औलिया दा हजूम औसिया दा हजूम हर कोई मंगण आला सखी अब्बास दा बाबत दे मैं नाला। खिज़र नबी आदे मैं दसना चाहना अब्बास जहरी तौर पर कैसा बन सी की हो जाओ सी उन्हें क्या तू क्यों दसना चाहना इस वास्ते ए बाबे अली मैनू बड़ी लंबी जिंदगी अदा की थी तो मेरा दिल मैं अब्बास का तारुफ करावा बज़ाहिर ज़ाहरी तौर पर अब्बास कैसा हो सी अब्बास की योजा बन सी कसीदा जनाब को सुनावा लगा सलवात सारे साहबान उची आवाज ना बोलो अल्लाह सलामत रखन। मैं शेर बाद च पढ़ना है, पहला मैं एक जुमला अपने सखी अब्बास की शान है। कल भी मैं एक जुमला क्या मौला फरमांदे ने बोलो ताकि पहचाने जाओ। तो मैं बोलने लगा सखी अब्बास के बारे थोड़े नौकर का अकीदा की शिया मनना बड़ी दूर की गल है। मोहसिन अब्बास मिंबर तो बबांगे तो और प्यादा है कि मोहसिन अब्बास उस बंदे ने कख भी नहीं समझता तो कख भी नहीं मनता जो सरकार अब्बास को सैयद से मासूम नहीं समझता। चेहरिया की जियारत करता जी जी मेहरबानी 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 थोड़ा हक बनते दलील मंगो तो मेरा हक बनते दलील देव। सलीम रजा जी दलील एड्डी वड्डी देन लगा पहाड़ जगह छड़ सकते दलील जगह नहीं छड़न लगी। पिंड थान जो कोई बंदा बैठा तो बोले कट्टी उन्होंने दी जिन्हों की मझ है वछी उन्होंने दी जिन्हों की गां है। ये जानवर की नस्ल मां च चलती है इंसान की नस्ल प्यू च चलती है। मैंने कि बंदे आखिया सरकार अब्बास को सैयद किवें समझना मैं जिम्मे मौला अली को समझना तो जे बंदे आते नहीं नहीं जे पाक बतूल के पुत्र ने सैयद ने जे इस गले तभी रमे आ मेरे मखदूम पाक का खुतबे वड्डी शहन पाक जो फतक लैन गए शहन फरमाए मैं एड्डी वड्डी सच्ची हाँ मैं आखा खुदा है तो है मैं आखा नहीं तो नहीं। उस मखदूमा आख्या है अब्बास मेरा पुत्र है सियादत कोई शक रह गया जी चाहिए। बिस्मिल्लाह जी मेहरबानी मेहरबानी राजियां जी शहीदपुर वालों गिरदन वाले सलीम रजा जी मिंबर गवाए दिल मेरा मेहरबानी जी मेहरबानी दिल है मेरा
मैं जिक्र ला के मेले पढ़ा लेकिन थोड़ा जहा म्यार बुलंद करो सो फिर मेरा हां ठर सी। मालिक तुम सलामत रखन अगले बंदे सोना सुनते बैठे पीछे बैठे हो नजर अल्लाह नजर हुसैन थोड़ा जहा मिजाज मिलाओ किदी गल पे करदा ये चेहरा बताएगा अली कितना हसी है ये चेहरा बताएगा अली कितना हसी है ये जलवा है हसनैन है आबद के जपे है ये जलवा है हसनैन है आबद के जपे है जेड़ा बंदा चुप दा कप लैन आया ना मैं उन कप लैके जान नहीं देना ना, ना। मालिक तुहानू सलामत रखन बार बंदा जान दे दुनिया ते जिवें जिवें हराम वधदा जा रहा है इंजे इंजे अली दे दुश्मन वधदे जा रहे हैं इंजी गल है जी मिंबर ते मेरे दो व्यास ने इस कसीदे की वजह तो तुहाडे नौकर नूं इंग्लैंड तक बुलाया गया हर भाई मैर बोलन जिहड़े बंदे गाजी सरकार दे नौकर सिर चाओ हर बंदा जिवें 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 दुनिया ते हराम वधदा जा रहा है भाई जान इंजे इंजे अली दे दुश्मन वधदे जा रहे हैं अगर अली दे दुश्मन दा मुकाबला करना चाहते हो अगर अली दे दुश्मन दा मुकाबला करना चाहते हो बच्चा जम पवे सिर्फ शेर नहीं मैसेज पैगाम थोड़े तक ते मेरी मावा बहन दियां मुर्शदादियां तक बच्चा जम पवे ओदी तरबियत परवरिश इन करनी जिवें तेरा नौकर दसन लगा है जितने तशरीफ फरमाओ सर चावे ते वेख्या मेरे पास पैसे पहले मिसरे ते गाजी दे नौकर दा हां ठरना चाहिदा है किवें तरबियत करनी है ते फिर किवें परवरिश करनी है या गाजे आबास की तस्बीह सुनाना मालक तुम सलामत रखा खर्चा व्या देवे कैमरे वाले पास है या गाले आबास की तस्बीह सुनाना या गाले आबास की तस्बीह सुनाना या गाले आबास की तस्बीह सुनाना हर रोज उसे तेरे आलम जाके झुकाना ना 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 ना, ना सुनना जी याली सुनना जी मालिक सलामत रखना अगले मिसरे ते दाद मैनू फकत हुसैन दे मातमी दी चाहिदी है तुहानू मिंबर दी कसम है दूजा बंदा दाद अपनी कोल रखे ते सामक रखे गाजी दे नौकर नाल बात करन लगा गाजी आबास की तस्बीह सुनाना या गाजी आबास की तस्बीह सुनाना या गाजी आबास की तस्बीह सुनाना मालक सलामत रखना
मैं कर भाई नाराज नहीं होना और तुसी मैक च नारा मार दो पता लगता कसोजियों नारा पे मार दे तू सुन मैक उंज नारा मारो दे बंदे सारे चुंज नारा पे मार दे थोड़ी जिंदगी दराज हो तबीयत लगती पी जनाब की है थोड़ी थोड़ी मेरी भी लगती पी है बस इन बोलते हो तो तबीयत लगती है कितना कमाल काफी होने लगे वेखना है कि अगर बच्चे की परवरिश इंज हो गई तो बच्चा बन सीख्या करार बनेगा जहार बनेगा मीनार बनेगा चिट्टी दिहाड़ी पाई उबासी लैन लग पे मेरे सामने है मेरा जिगर लगता पाया तो उबासी लगता पे कि दो नुकसान एक तो बंदा आप सुस्त होंगे नाल भी पांच सत्त लै जाता है थोड़ा जिन जगह करके पानी छाने पिया लाई मैं बिस्मिल्लाह करा थोड़ी जिंदगी दराज सिर चवे तेरे कमरे पास करार बनेगा जहार बनेगा ये तो पता लग गया जिन्हें मेरी हर बंदे ते दी दे हाँ जी मालिक तुम सलामत रखन सैयदा तुम सलामत रखन करार बनेगा इजहार बनेगा मीनार बनेगा अगर बच्चे की परवरिश तरबियत जो की बच्चा बन सकिया नतीजा देने लगा आखिरी लाइन नतीजा देने लगा विलायत दा ऐलान नबीयां दे नबी ने सारे कट्ठे कर लिया पलाने का मिंबर बना लिया अपने वीर नूं अपने नाल खड़ा किया वीर ने वीर का बाजू बुलंद किया नबी ने वजीर का बाजू बुलंद किया खफी ने खफी का बाजू बुलंद किया जनी ने जनी का बाजू बुलंद किया वली ने वली का बाजू बुलंद किया यानी मुहम्मद ने अली का बाजू बुलंद किया बड़ी पुरानी रुबाई है पढ़नी मैं जरूर चूंकि रुबाई नाल नौकर अकीदत बड़ी लिखने वाला है मंजर कैसा बने कदर के हाथ च कदा का हाथ है शर्म दे हाथ च हया दा हाथ है हवा दे अजीब मंजर कदी देखो थे नबी दे हाथ च खुदा दा हाथ है कसीदा मैं गदीरे खुम दा पढ़न लगा कसीदा मैं मन कुंत मौला फाज अली मौला दी तफसील च पढ़न लगा पढ़िए जी कसीदा इजाजत है जी पढ़िए कसीदा जिवें कसीदे ते सोहनी दाद दित्ती जे ना है जी टेंटा तो भी बाहर भी निकल दी है इंजे सलवात उच्ची आवाज में पढ़ो कसीदा जनाब ने सुनाई अल्लाहुम्मा ओ या सुनो हाजियो खमवा लमदाने आया सुनो हाजियो खमवा लमदाने इयो हलाली दिले बख्शे दा
कौर नहीं नहीं शहीदपुर आलिया नाना शहीदपुर आलिया जे पढ़ाई के वाले टाइम वो कहते थे मतलब इतनी मैं तेरिया मिन्नत ही कर दया रानी है नहीं नहीं तेन चुप ते माण है मैनू दी अता ते माण नहीं मैं तेरी मिन्नत करनी सलीम रजा जी इमाम हुसैन थोड़ी जिंदगी दराज करे थोड़े बजे मैं हूँ मिन्नत नहीं कर लगा जिन्ना जुबाना ते अली उल वलीउल्लाह की मोहर लगी है कैमरे वाले एक बार मैंने ज़ियारत करा भी उन्होंने बंदियों की तो मैं शेर पढ़न लगा नबियों के नबी मन कुन तो मौला का ऐलान किया मन कुन तो मौला फाजा अली उल मौला जिस जिसका मैं मौला उस उसका है अली मौला दसो इस ऐलान से कितना टाइम लग गया है पाँच दस सैकंड पंद्रह भी सैकंड मैक्सीमम ज़्यादा तो ज़्यादा एक अद्धे अद्धा या एक आधा मिनट लगा उसी तो लिखने वाला ज़्यादा पे साढ़े त्रै घंटे मुहम्मद अली की विलायत बोलता रहा है साबत होया है साबत होया गल्लां होर भी होईयां ने साबत हो गया गल्लां होर भी होईयां ने मैं जिहड़ी बात करन लगा जिहड़ी गल करन लगा अल्लाह दी वादा दी अदी कसम है मुहम्मद दी नबूवत दी कसम है अली दी विलायत दी कसम है हसन दे हुसैन दी कसम है हुसैन दी शहादत दी कसम है सरकार सजाद दी वादा दी कसम है बाकर सरकार दे इल्म दी कसम है जाफर सादत दी सदाकत दी कसम है सरकार मूसा कादम दी कसम है अली ना शहनशाह बादशाह दी इमारत दी कसम है तकी सरकार दे तकवा दी कसम है सरकार नकी दी कसम है हसन ए सुदरी हैबत दी कसम है आखरी इमाम दी कयामत कुबरा दी कसम है गल जनाबे मेरे कतल माफ जरा मन्ने नहीं ओदा पीओ को दी सरकार फरमाया जीवन नौकर गाजी सलाम है आपको सलाम है जी मैं बिस्मिल्लाह करा मालिक तुम्हें सलामत रखे करे मैं करबला फरमान सरकार फरमाया इतने मुश्किल टाइम से इतना सोना सुनना सैयदा थोड़िया इज्जत चाह फरमान पता लगता पे बंदे शख्सियत परस्त नहीं हुसैनियत परस्त बैठे गुजारिश है कि इज्जत का राखा इमाम हुसैन है एक बंदा सारा साल जाकरां दी नौकरी ड्यूटी खिदमत खातर फटीकों इस वास्ते कि उन सारे साल च लालच ही सिर्फ मजलस गावे पानी मजलस की गल पर करता एन मौके पर आकर उसमें धोखा दे देना इजाजत है एक शेर कसे देता मैं अपनी मर्जी हो विच मुश्किल दे फिर अली बिल कोई सारा Yeah.
शख्सियत है। मैं अपनी बात कर लगा, यह मेरा पैगाम दूजे तक भी बेशक पहुंचा दिया जी। की हैसीयत है अपने गिरबान चाट के वेखन जी, हैसीयत ही कोई नहीं। टके की वैल्यू नहीं इमाम हुसैन दे बूए तो मंग पिन के ते खाने वाले लोग हैं। की हैसीयत है सादात की जुत्ती का सदका इस स्थान इस जिक्र के वसीले नाल, जिक्र के वसीले नाल सब कुछ सिर्फ इस वास्ते चलो जिम्मे माहौल यह है उस तरीके का उस हवाले का पढ़ना चाहिए। कैमरे वाले भाई सहित नहीं गया है जिंदगी व्याद खड़ा किया जागदा है जरा जोर लाने लगा अगले बंदे तो बोल दे पिछले चो जरा उस बंदे की तस्वीर बनाए ना एक बार जिस मैं टीम मुकानी है तो बंदा नहीं बोलता है जरा उठ के तो मेरी फोटो बनानी है पिछले बंदे की थक गया रहा भी दिल फोटो तो बगैर ही काम चल गया तो मैं उठा लिया मैं क्या पिछले नहीं बना एक बार ओ तई कुरा बता घर दिखलावा तो सोजिया नू अजमावा कले वाली गल है मैंने पता अली बार से मैंने पता हो तई कुरा बता घर दिखलावा रब नू मिलने बंदा भी नेड़े ही नहीं जी भाई तो सामने बह के घुमा दिता जी मिलवा। अच्छा गल मैं कैमरे वाले भाई ना करता है मैं थोड़ा मुतबराजी हो गया ये ना सुना सुनिया जी लेकिन एक टीप जी ना मैं होर ला लगा ठीक है टीप मैं उन सुना लगा जी मैं सलीम रजा जी मैं कोट सुल्तान लेके लाई है 22 जून पिछले साल
ਇਹ ਸਾਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਟੀਪ ਲਾ ਗਈ ਉਹ ਟੀਪ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਾਣੀ ਜੀ। ਕੋ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਇਨਸਾਫ਼ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਕਰ ਸੋ ਇਨਸਾਫ ਕਰ ਸੋ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠੋ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਗਲਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੋ। ਕਰ ਸੋ ਜੀ ਨਦਰੇ ਲਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸੀ ਨਾ ਮਿਲਵਾਵਾ ਤੈ ਕੁਰਬ ਦਾ ਘਰ सलीम रजा ने एडा प्यार किया, इतनी मुहब्बत की। मैं कहते जब तक मेरी जिंदगी है दोवे दिन मिंबर से वादा कर लगा मौला लो खैर हो, जब तक मेरी भी जिंदगी है मैं भी दो दिन तेरे अंदर दबा जा फजर तो बाद जड़ी मैं शहर रो रो के अली की दीदियां तो पिनी है वो मसाइब है। गल च कपड़ा पा के तेरी मिन्नत कर लगा, बन दियां पहलियां त्रै सत्रां हौसले नाल सुनी, चुप करके सुनी, सबर नाल सुनी, चौथी ते तू फैसला करना गल रोमन वाली है, गल मातम वाली है या गल मर जाने वाली है। धीआं दे पर्दे सलामत नहीं, मैं की आखिया होइयां हक बातल दियां, होइयां बातल दिया कई जगह ते लगे जित मैदान बिगाड़ा किते कतल जवान जवान ने यो सेवा है मोडे मुंडे ला दा पुरानी गल जवान जवानों नु मार दिया इन्हें ते जड़ी गल तेरा नौकर करन लगा पहले बंदे तो लग क्या आखिरी बंदे ताई करा।
ਕੁਰਬਾਂ ਦੀ ਹੱਕੜ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਸੁਣੀਏ ਸ਼ਬੀਰ ਆਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਸੁਣੀਏ ਕੈ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਅਸਗਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੀਂਘੇ ਚੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲਿਆਂਦਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਬੰਦ ਹੋਰ ਸੁਣਾ ਲਓ ਜਦੋਂ ਸ਼ਬੀਰ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਕੌਮੇ ਅਸ਼ਕੀਆ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਸ਼ਿਮਰ ਆਦਾ ਹੈ ਸ਼ਿਮਰ ਫੌਜਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਹੁਸੈਨ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਮੇਲਾ ਲਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਕਸਮ ਦਿਓ ਉਹਦੀ ਜੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਗੱਲ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਲੱਗ ਚੱਲੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕੀ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਉਹਦੀ ਕਸਮ ਦਿਓ ਜਿਹਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਮੇਲਾ ਲਈ ਆਉਂਦਾ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣੀ ਵਿੱਚ ਕਰ ਬਲੇ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਕੁਰਾਨ ਉਠਾਵੇ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਬਲੀ ਆਈ ਆਖੜਾ ਖਪਾਸੇ ਤੇ ਅਵੀ ਉਠਦਾ ਜੁੱਤੀਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ ਸੁਣਦਾ ਸੁਣਦਾ ਜਿਵੇਂ ਪੁਰਾਣੇ ਦਾ ਕਰਪਟ ਦੇ ਆਣ ਜਿਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁਰਾਣੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਬਸ ਇਸ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਲੰਮਾ ਨਹੀਂ ਪੜਨਾ ਸ਼ਬੀਰ ਪੁੱਤਰ ਮਚਾ ਕੇ ਕੌਮੇ ਸ਼ਕੀਆ ਸਯਦਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਪਾਰਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤਸੈ ਪਾਣੀ ਦਿਓ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਧੀਆਂ ਮੁਰਸ਼ਦਾਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਲਾਕਰ ਸਮਝੋਤਾ ਹੈ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਨੌਕਰ ਸਮਝੋ ਮਾਤਮੀ ਸਮਝੋਤਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਵਾਰ ਸਮਝੋਤਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਕਿਸੇ ਭੈਣ ਜਾਂ ਮਾਂ ਦੀ ਜੋੜੀ 'ਚ ਕੁਛ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਅਦਾ ਇੱਕ ਲਾਜ਼ਾ ਆਪਣੀ ਜੋੜੀ 'ਚ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਰੇਤ ਸਮਾ ਕੇ ਵੇਖ ਰੱਬਾਬ ਕੁੱਠਾ ਪੁੱਤਰ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਹੋ ਸੀ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਸ਼ਾਲਾ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣੀ ਹੋ ਸ਼ਾਲਾ ਮਾਤਮ ਕਬੂਲ ਹੋਵੀ ਸ਼ਾਲਾ ਆਪਣੇ ਗਮਾਂ ਛਾਏ ਕਦੀ ਨਾ ਕਰੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਦੱਸੇ ਨੌਕਰਾਂ ਤੇਰਾ ਨੌਕਰਾਂ ਤੇਰਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਯਾਦ ਨੂੰ ਸੈਨ ਪਾਣੀ ਆ ਪੀਣੇ ਨਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਲਾਨਾ ਹੈ ਹਾਏ ਹਾਏ ਪਾਣੀ ਆ ਪੀਣੇ ਨਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਲਾਨਾ ਹੈ ਬੱਚਾ ਪਾਣੀ ਮੰਗੇ ਦੇ ਸੈਂ ਵਰਨਾ ਨਾ ਮਿਲ ਸੀ ਸ਼ਬੀਰਾ ਦਿਨ ਸਿਰ ਲਾਲ ਪਾਣੀ ਮੰਗਸੇ ਮਜਲਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇੱਕ ਸੈਯਦ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਸੈਯਦ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੇ ਬਾਕੀਆਂ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਇੱਕ ਸੈਯਦ ਬਿਸਮਿਲਾ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸੈਯਦ ਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨੁਕਰਾਣੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਨੀਜ਼ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੈਣ ਕਰ ਲਵਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਸੈਯਦਾਂ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੈਂ ਲੈ ਲਈਏ ਹੁਣ ਵੈਣ ਉਮਤੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਮਾਤਮੀਆਂ ਤਜ਼ਾਦਾਰੋਂ ਜਿਹੜੇ ਵਾਲੇ ਆਖਿਆ ਸਰ ਲਾਲ ਪਾਣੀ ਮੰਗਸੇ ਸਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਾਬਾ ਹੁਕਮ ਤੇ ਕਰ ਪਾਣੀ ਇੰਜ ਮੰਗਾ ਜਿਵੇਂ ਦਾਦੀ ਹੱਕ ਮੰਗਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਸ਼ਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਮੇਰੀ ਪਿੰਨੀ ਖੈਰਾ ਤੇ ਗੁਮਾਨ ਫਖਰ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਤ ਹੋਣੀ ਮਾਤਮੀਓ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਪਾਣੀ ਮੰਗਿਆ ਏ ਮੈਂ ਵੀ ਸਾਖ ਹੈ ਮੈਂ ਮੈਡੀ ਭੇਣ ਤਸੀਏ ਫੌਜ ਚ ਹਲ ਚਲ ਮੱਚੀਏ 30,000 ਤੀਰ ਕਮਾਨਾ ਚੁੱਠੇ ਪਏ ਹਦਨੀ ਯਾਰ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਬਾਲੇ ਵਾਂਦਾ ਦਰਿਆ ਇਨਸਾਨ ਪੀਂਦੇ ਪੈਣ ਹੈਵਾਨ ਪੀਂਦੇ ਪੈਣ ਚੋਖਾ ਪਾਣੀ ਕੋਈ ਨੀ ਪੀਣਾ ਦੋ ਘੁੱਟ ਪਾਣੀ ਪੀਸੀ ਦੀ ਉਹ ਚ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜੇ ਫੌਜ ਚ ਹਲ ਚਲ ਮੱਚੀਏ ਉਮਰ ਸਾਦ ਆਖੋ ਲਦੀ ਲਾਨਤ ਹੋਵੇ
उमर साध मातमी शिमर दोवे हुरमल दे कोल आए न आदे जल्दी कर इस बच्चे नु तीर मार अगर इस हुण पानी मंगिया साडी आपस जंग शुरू होवे सी गैरत लेना दे मैं तीर दा तीर मार अजादारों हर जाकर तो सुनिया जे वाइज खतीब तो सुनी जे लिखण आला लिखिए सही पढ़न आले पढ़िए सही गैरत लेओ केड़ी गल जो त्रै बारी निशाना बनाया है त्रै बारी हाथ कमिया है लेकिन त्रै बारी निशाना बनावन दी हाथ कमण दी तीर झड़न दी वजह एक नहीं होदिया त्रै वखरिया वखरिया वजह ने जिन्हें अज की मजलिस विच मैं तैनूं वजह समझा सकिया मेरे हिस्से दी मकान हो जासी बिस्तर ते रौने ते वेखी मेरे आले पासे यारे ताले उस निशाना बनाया इहदा हथ कमिया तीर जमीन ते झड़िया है यारे ताले शिमर बुरफल वाले तू मेरी फौज दा बड़ा वड्डा तीर अंदाज जल्दी कर बच्चे नूं तीर मार छिया मैं तू इन चाहे तीर मार दा पिया जग क्यों ने परगरदा कि मैं किवें तीर चलावा यारे ताले शिमर अपनी जगह ते आया है जिथे हुरमला हुरमला अपनी जगह तो हट के अपने जात शिमर नूं खड़ा कीता है मेरी पिन्नी खराते मैं एक पिन कमैन करना है एक पिन कमैन करना है मैं बिस्मिल्लाह करा बतूल दी तो पिन कमैन करना है अपना तीर वेख मैं उजड़ी दा वीर वेख दूजी बारी निशाना बनाया है हथ कमिया इस तीर जमीन ते झड़िया है आदा हुण क्यों हथ कमी तीर क्यों झड़िया है आदा जिहड़े वाले मैं निशाना बनाया है मैनू शब्बीर दे हथा ते खैबर आला अली नजर आता है जिन्हें बंदे नू पुरानी जातरी नाल प्यार है गैरत वाले आदा कुछ हो जो तीर मारो फौज बगावत कर वैसिया तीजी बारी निशाना बनाया इस हथ कमिया इस तीर जमीन ते झड़ पिया है बाबा जी है जुमले जे जुमले वास्ते मैं थोड़े तो इजाजत लईए ते अस घोड़े पिंडा चो बंदा हो नावा दी माफी मंगे जेड़ा ना मातम करे ते ना हाय करे गैरत वाले तीजी बारी निशाना बनाया है भज पे मातम शिमर ते उमर साध होर मंदे कोल आके दिन क्यों न तीर मारदा गैरत वाले उमर साध तो पहला शिमर नू पैर दी ठोकर मारी है आता क्यों न तीर मारदा पे साडी जंग शुरू हो वैसी आ जित्ती जग हार वैसा है गैरत वाले के आजा मेरे तो तीर नहीं के चलदा मैं की करा दिन क्यों नू तीर चलदा निशाना बनाया है जुमला नहीं सुनिया असरदार मुंह मातम करके दे मोहसिन अब्बास अरब जो मासूम पानी मंगिया उनको पानी इन भलेंदे आए मातमिया तजादारों हमने निशाना बनाया है गर्दन निशाना बनाया जिवें जो फिजा वेदी पई आई मार के आ दिया मेरी बछड़ी जल दी भर जाई जंग ते जुड़ वही बेबी
पिया दिया रबाब जब नलने दसा कहने दिए मैं अमर और कैस दिया बिबिया दी में दसा मैं कहने दिया तू हैदर करार दिए बिबिया दे हो मैं दसा क्यों तेरा बहादुर आया मैं उजड़ीगा आदिय तेरा बहादुर आई मेरी सहन फरमाया पीरू जो मेरा बहादुर आई औरतां ते जंग वाजब हो गया गाजी पीछे मैं आप लड़ दियो अकबर पीछे रुकैया होया कासम पीछे मैं बिस्मिल्ला करा मातमिया ज्यादा रहो मेरी सहन जे नाम चांदी आई है बीबिया दे पुत्र बचाने अली दी धी तो मेरे जिस्म च ताकत सकत नहीं लेकिन मेरा इश्क जरा मैं पढ़ा पे अली दी धी तो मैं पिन के बंद पढ़ना गैरत वाले हो मेरी सहन फरमाया पुत्र बचाने मैं बचा दिनी हाँ मैं मौजूस न माफियो दीदियाँ मैं इशारा करा शबीर दे हथा तू चावा तेरी झोली छुपावा मेरी सहन फरमाया पुत्र नु वतन ले जाए दी दाड़ी वेखे नु शेरे पावे नून ना लैके शबीर दी कबर ते लगियां वे आखी मौला हुसैन उठ जाग वेख असगर शेरे पाई खड़े पुत्र मैं बचा दिनिया आदि नहीं सहनी हो जा लख असगर होवे तेरे शबीर तो कुर्बान कर छोड़ा मैं तीर अंदाज प्यो दुनिया मैं जान दिया एदा निशाना असगर नहीं एदा निशाना हुसैन है बीबिया दी मैं हुक्म दे के आदि पईया जंग ना कर पुत्र नसीहत कर मैंने दर से खड़ो के अली जी तुमने पुत्र अली असर नुसाद मारे आए बीबिया ने लाल गल सुना करी वीर प्यो नु लग वैसिया अपने प्यो ने अतलियां पा दिया है अपने कातल दी अख छक पा किया दे मैं पारी मनिया ओ तेरा मुजरम मैं आपे जुरम चल जहरा ये झोला तैयार है तो बंदा दस सकता है कितों आसी कितों आसी जेड़ा मैं अगला बंद पढ़न लगा इस बंद दी चौथी लाइन ते जेड़ा बंद पढ़न लगा इस बंद दी चौथी लाइन ते झोला लै आवे ये अलम अब्बास मेरे हाथ च नहीं अजे उठना नहीं उठना नहीं बैठे रहवे बैठे रहवे उठना नहीं बंद दी चौथी सत्र ते उसे अलमी अब्बास है मेरिया मावं भैन दियाँ मुर्शदा दिया जिस वे रोंदियाँ अखा नाल तुहाडे नाल भी गल जी रोंदियाँ अखा नाल शबीए झूलाए अली असगर ते नज़र पवे अख वसदी पवे जद को पुत्र नहीं पुत्र मंग लवे हाँ अगले साल मैं फिर उन्हें पुत्र ना हो सी तेरा हाथ हो सी तेरे नौकर का गिरबान हो सी सदके जावा मैं भेड़ा दे बुरके कुर्बान करा घर तालियों चल गया तीर शबीर पुत्र नु जाके खयाम च लै आएन खयाम चो असगर दी मां नाल सलाह करके सैयदा दे आ अली असगर दफने दे आए घर तालियों मात पियो अली असगर दी कबर बनाइए चौकी जल्दी कर गया चौकी जल्दी कर गया शबीर कबर बनाइए पुत्र नु चाक सामी लाए एक पासे मां बह गई है दूजे पासे प्यू बह गया मिट्टी पौंदी आई है कबर बनदी आई है कबर बन गई मेरे थलियों अली दिनो झोली छड़ के उठ बैठी है मार कदी मेरा अल्लाह मैं किवें मिट्टियां पावा मैं राज के चाया भी नहीं मैं राज खिड़ाया भी नहीं मैं लोरी नहीं मरहबा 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 मेरे थलियों जरा भी मजलस से फर्क नहीं पड़ लगा मैं हौसले नाल पढ़ता पिया सर हिला के जुबान हिला के या इशारा करके गल का जवाब जरूर देवे मां ते प्यो औखा दफनाया है दिन इशारा मुहर्रम दा चढ़िया है दफन रहा या कोई ना बोलो इशारा कर दियो इशारा कर दियो मैं बिस्मिल्लाह करा और या इशारा पे कर दें इंशाल्लाह भेड़ा दे पर दे सलामत रही पिछे रोण आला घर ताले इशारा मोहरम दा दिन चढ़िया है इकहत्तर सार ने दे बोला दिन मैं आखे चौथी सतर ते शबी लाया गया घर ताले शबी बैठे मेरे ले पासे इना घर ताले सिर सिर सांगा दे सैयदादा चाड़े ने जेड़े वेले सिर सांगा ते आए ने शिमर वे के दे हैं ये बत्तर होने चाहिए सारे इकहत्तर ने मैनू वो नहीं पे लभदा जिस हर कैन रवाया है
ਗੈਰਤਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਬਗੈਰਤਾਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਇਨਾਮ ਦੇ ਮੈਂ ਅਸਗਰ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਟਿੱਬਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਠਦਿਆਂ ਤੇ ਬਹਾਂਦਿਆਂ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਗੈਰਤਾਂ ਨੇ ਇਨਾਮ ਲਿਆ ਹੈ ਅਦਾ ਤਰਤੀਬ ਮੈਂ ਦਸੇਂਦਾ ਅਦਾ ਦੱਸ ਗੈਰਤਾਂ ਨੂੰ ਅਦਾ ਘੋੜੇ ਮੰਗਾ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਘੋੜ ਸਵਾਰ ਬਿਠਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਸਵਾ ਸਵਾ ਗਜ਼ ਚੌਂਝਲੇ ਨੇਜ਼ੇ ਨਪਾ ਨੇਜ਼ੇ ਜ਼ਮੀਨ ਚ ਮਾਰ ਜਿੱਥੇ ਹੁਸੀਆ ਪਿਲਾ ਬੋਸੀ ਗੈਰਤਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਵਲਿਆ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਹੁਸੀਆ ਪਿਲਾ ਬੋਸੀ ਗੈਰਤਾਂ ਨੂੰ ਨੇਜ਼ੇ ਜ਼ਮੀਨ ਚ ਮਾਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਨੇਜ਼ੇ ਮਾਰ ਦੇ ਇੱਕ ਬੇਗੈਰਤਾ ਦਾ ਰੁਕ ਜਾ ਮੇਰਾ ਨੇਜ਼ਾ ਭਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਗੈਰਤਾਂ ਨੇ ਅਚਾਨ ਰਬਾਬ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਦਾ ਨੇਜ਼ੇ ਦੀ ਨੋਕ ਦੀ ਆਇਆ ਹੈ ਸ਼ਿਮਰ ਭੱਜ ਪਿਆ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਰਵਾਇਤ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰਨ ਲਗਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਮਾਤਮੀਓ ਸ਼ਿਮਰ ਨੇਜ਼ੇ ਤੁਲਾ ਆਇਆ ਹੈ ਪਾਕ ਸੈਯਦਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਮੇਰੇ ਬਾਈ ਸਲੀਮ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਸਾਰੇ ਸਾਲ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਝੂਲੇ ਦੀ ਬਰਾਮਦੀ ਉਹ ਜੋ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਦਿਲ ਮਖਦੁਮਾ ਰੋਣ ਵਾਸਤੇ ਮਾਤਮ ਵਾਸਤੇ ਚੁੱਪੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੱਤਰ ਤੇ ਇੱਕ ਹੀ ਬੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਖਦੁਮਾ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਚੱਕਰੀ ਤੇ ਮੋਹਰ ਚਲਾਵੀ ਮਾਤਮੀਆਂ ਤੇ ਦਾਦਾਰੋਂ ਸਿਮਰ ਭੱਜ ਪਿਆ ਹੈ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਨੇਜ਼ੇ ਤੋਂ ਲਾ ਲਿਆ ਹੈ ਫੌਜਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਇਹ ਕਿਤੇ ਚੱਲਣਾ ਹੈ ਆਦੇ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਸਰ ਤਨ ਤੋਂ ਜੁਦਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਆਦੇ ਕਿੱਥੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਆਦੇ ਭੱਜ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਓ ਗੈਰਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸੱਜਿਆ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸੱਜ ਕੇ ਆਦੇ ਇਸ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਕੱਲ ਫੌਜਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਲਈ ਸਰ ਪੰਥ ਜੁਦਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੇ ਚੁੱਪ ਸਦਾ